कि दूस्तों रिव्यू करते हैं कि कॉफी और टी-शेकर जो भी आपने देखें ऑगे यह मुस्ट अपली यूज्ट होते हैं कफी सॉप में इसका जो रोड है वह स्टेनले स्टील का रोड है और इसकी जो बॉड़ी प्लास्टिक की बॉड़ी यह यह बीस प्लास्टिक है औ और इसमें 1.5 AA बैटरी यूज़ की जाएगी तो इसे उपन करके आपको दिखाता हूँ तो देखे यही अपना शेकर इसे आप मिल्क को भी शेक करते हैं टी भी शेक कर सकते हैं और कॉफी को भी शेक करते हैं और कापाचीनों बनाने के लिए तो यह मसीन चाहिए चाहिए आपको एक धियान रखना होगा कि यह रॉड बैंड नहीं हो जाए नहीं तो यह बैंड हो जाएगा तो यह वाइब्रेक करके गुमेगा अभी इसमें आपको दो बैटरी डालनी होगी वे इसका और बटन अभी आपका रॉड अगर यह बैंड हो गया तो क्या हलो होता है मैं आपको दीखाता हूं एक मेरे पास है ब्लू खलर का इसका रॉड बैंड हो चुका है तो मैं आ पको चालू करके दिखाता हूं और दिके यह अशे चालू होगा एकदम ब्यट्रेट है तो है अब हम इसना बैटरी दालते हैं कि आज-धूर-चनल का बैटरी में तो यह बैटरी ज्यादह खाता है इसके लिए आप थोड़े अच्छी वाल इसं पर बैटरी लगा दे या फिर आपके मैं टाल दियूआ तो यह चारजर है तो यह यह को दो ह। अखिंगे दुसकर, अपना मिलक सीकर चलो गया अभी मैं आपको कॉफी शेकिंग कर के आपको दिखाता हूँ तो, ये कप में मेरे पास कॉफी है अभी मैं इसे शेकिंग करके दिखाता हूँ आपको तो पहले तोड़ा इसे डीप में रखे इसको देखिए अपनी कॉफी जोए अच्छे से शेकिंग हो जाएगी और कापाचीन बनाने के लिए तो यह मशीन आपको चाहिए जाहिए अब काफी चॉप में ऐसे वाले मशीन देखे होंगे अगर यह गाड़ा कोई लिक्विड है तो यह शेकिंग मशीन काम नहीं करेगा तो इसे आप टी या कॉफी में यूज़ करें जैसे जैसे आप डीप में लिखे जाएंगे तो यह थोड़ा लोड़ पड़ता है इसके लिए स्लो गुमता है लेकिन आप वो इस उपर लेके आएंगे तो यह फार्ट को मेंगा के संदों के चेकर बनाने वाले हैसे करते हैं ए जो मैं ऐसा सरके शेके करके करें पीजिस फेस कपर डाल देते हैं तो आम ऑन जाता है तोम चीना बनाने के लिए हैसे वाले माशीन की बहुत ज़रूद पढ़ता है तो दूस्तों यह जो कॉफी शेकर है यह ज्यादा महेंगा नहीं है इसके जो प्राइज है वो 150 रुपीज इंडिया की है देड़ सो रुपिया में आपको यह बिल जाएगा अच्छा वाला अगर आप 250 या 300 का खरीते हैं यह अच्छा कमपनी का फिर तो बहुत अच्छी बा मैं झाला आपको यह जो जितने हैं पिर भाला आपको फिल जाएज करें अबादा प्राइज में झाला उुझे दिए हैं यह जिता है इसके अपने हैं यह जो बिलेग जड़,